आखिर दुनिया में ये सब चल क्या रहा है। दरअसल हाल ही में एक आदमी नशे में अपने कुत्ते को कार में बिठाकर बहुत तेज कार भगा रहा था और तभी पुलिस ने उसे पकड़ लिया। तो उसने अपने कुत्ते को ड्राइविंग सीट पर बैठाकर उससे सीट एक्सचेंज कर ली और ऑफिसर से कहा कि गाड़ी मैं नहीं मेरा कुत्ता चला रहा था, तो चालान काटना है तो इसका काटो। जिसे सुनकर कुत्ता भी सोच में पड़ गया होगा कि मालिक नशे में ये क्या बक रहा है। हालांकि तुरंत उस आदमी को तो अरेस्ट कर लिया गया, लेकिन इसके बाद पुलिस वालों ने एक कुत्ते को वार्निंग दी कि दोबारा ऐसा कभी ना करे। अब तो कुत्ता पक्का यही सोचेगा।